दोस्तों गर्मियों के दिनों में यहाँ सूखा पड़ जाता है। सब देखकर गधा और बंदर बहुत परेशान होते हैं। देखते सारे जानवर बेहोश पड़े थे। तभी वह दूर जाता है और लकड़ी का गट्ठा बांध कर ले आता है। फिर उसके बाद उसमें आग जलाने की कोशिश करता है। पत्थर की मदद से वह आग जला लेता है फाइनली। फिर उसके बाद धुआं ऊपर उड़ने लगता है, जिससे बादल में जाकर धुएं के साथ मिल जाता है और बहुत तेज गर्जन होने लगता है। यह सब देखकर वहाँ के जानवर भी जाग जाते हैं और देखते ही देखते बारिश शुरू हो जाता है। यह सब देखकर जानवर बहुत खुश हो जाते हैं। तभी यह शहर से गुजरते हुए एक बर्फीली जगह पर पहुँच जाता है और वहीं पर अपना झोपड़ी बनाकर रहने लगता है।